जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, कैसे हैं आप सब? खैरियत से? अल्लाह पाक आप सबको हमेशा खुश रखे। जी मेरा नाम शबीर हुसैन है, मेरे चैनल का नाम है शबीर हुसैन व्लॉग्स चैनल। तो ये ना मेरे पास गाड़ी है किया सरेंटो, में उसको ना सर्विस करवाने आया हूँ। वो ना इसके अंदर बिल्ली आई है, तो बिल्ली ज़ख्मी थी, वो सारा इसका ना खून अंदर सारा इंजन पे फैल गया। मैं वॉश करा रहा हूँ, तो मैंने कहा कि आप सबके साथ मैं शेयर कर दूँ। मेरी तमाम ड्राइवरों भाइयों से अपील है कि जब भी आप गाड़ी स्टार्ट करें, जो रात को आप गाड़ी गराज में खड़ी करके जाते हैं, जब आप सुबह आते हैं स्टार्ट करने के लिए, पहले आप खाली दरवाज़ा खोला करें, गाड़ी का थोड़ा बोनट को आप थोड़ा खड़का लिया करें। उसके बाद आप खाली स्विच लगाया करें, खाली स्विच लगाया करें अगर बिल्ली वगैरह हो या कोई भी चीज़ हो, ताकि वो बाहर निकल जाए जहाँ से वो अंदर आई है, ताकि वो अंदर कहीं बेल्ट में, गाड़ी के इंजन में वो आके सारी मार ना जाए या प्रेस ना हो जाए। तो मैंने कहा कि आप सबके साथ मैं शेयर कर लूँ। ये मैं टोटल पेट्रोल पंप पे आया हूँ वाई ब्लॉक में, तो ये मैं अपनी गाड़ी यहाँ से ना सर्विस करवा रहा हूँ। तो मैंने कहा कि आप दोस्तों के साथ, आप तमाम ड्राइवरों के साथ मैं शेयर करूँ वीडियो। तो मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको हमेशा खुश रखे। मैं उम्मीद करता हूँ आप अल्लाह पाक के फजल व करम से सब ठीक होंगे, आप सब हमेशा खुश रहें, आबाद रहें, हमेशा सलामत रहें। तो ये देखें जी, ये मेरे भाई बहुत ही अच्छी गाड़ी सर्विस करते हैं टोटल पेट्रोल पंप पे, तो इनके पास ही मैं आया हूँ। ये सारा पूरा अमला खड़ा हुआ इधर। ये बहुत ही अच्छा काम करते हैं टोटल पेट्रोल पंप वाले। ये गाड़ी इन्होंने A1 सर्विस कर दी है। ये मेरे पास है किया सरेंटो गाड़ी, तो बहुत ही अच्छा, ये अंकल बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। अब ये इंजन बिल्कुल इसका क्लियर हो गया। वो बिल्ली आई है, शायद वो ज़ख्मी थी या क्या था, इसके ऊपर सारा खून ही खून था इंजन के ऊपर। तो ये कंप्यूटर के ऊपर शापर रखा है, शापर रखने के बाद ये ऊपर तौलिया रखा है ताकि इसके कंप्यूटर को मसला ना हो। अब इन्होंने चमका दिया इंजन को, A1 कर दिया। तो बाकी ये गाड़ी अभी बाकी जो गाड़ी है ना, वो बाद में सर्विस अभी होगी। तो मैंने कहा कि आप सब के साथ मैं वीडियो शेयर कर दूँ। चलें, आप सब खुश रहें, आबाद रहें। चलें, ओके जी, अल्लाह हाफिज़।